हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब भी अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ। मैंने वीडियो की शुरुआत कर दी थी बहुत पहले से। काम वगैरह थोड़ा बहुत हो चुका है, पूरा फिनिश नहीं हुआ है अभी। और ये देखिए कमरे का हाल। ट्यूशन से बड़ा वाला बेटा आ गया था, छोटे वाला नहीं आया अभी। और यहाँ कर दिए हैं। आज तो रात को सॉरी, आज रात को तो यार छोटे वाले बेटे की तबीयत भी ख़राब हो गई थी। रात को 2-2:30 बजे के करीब उसको उल्टियाँ हुई थी बहुत ज़्यादा, तो उसको डॉक्टर के पास भी लेके जाना है। अभी ट्यूशन गया था, अभी तो फिलहाल कह रहा था मम्मी मेरी तबीयत थोड़ी ठीक है, पहले से बेटर है, तो इसलिए मैंने ट्यूशन भेज दिया था उसे। और अब सुबह मैं वीडियो बहुत पहले से शुरू कर चुकी थी, जिसमें आपको बता ही चुकी हूँ, लेकिन आपसे बातें नहीं हुई थी, तो मैंने सोचा आपसे थोड़ी सी बातें कर लेती हूँ। आप लोग मेरी वीडियोस को देखते हो, लाइक करते हो, कमेंट करते हो, उसके लिए थैंक यू, बहुत बहुत थैंक यू जो करते हो। और प्लीज़ जो नहीं करते हो, जो लाइक करते हो, मेरी वीडियो देख के चले जाते हो, या प्लीज़ जो मेरे चैनल पर नए आते हो, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरी वीडियोस को कमेंट वगैरह करिए, तभी तो मैं आगे बढ़ूँगी, तभी तो मुझे सपोर्ट मिलेगा। आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है यार, आप लोगों की सपोर्ट की। अभी चलती हूँ अपने लिए कुछ बना लेती हूँ, खाना वगैरह जो भी करना है वो कर लेती हूँ, काम वगैरह अपने काम शुरू करती हूँ आगे का, जो अपडेट होगी करती रहूँगी। यार बहुत दिन से सोच रही हूँ कुछ बना लूँ, लेकिन क्या बोलूँ मैं आपको, बस ऐसी थोड़ी सी तबीयत वगैरह ठीक नहीं चल रही है, और थोड़ी सी घर की स्थिति ठीक नहीं चल रही है, तो इस वजह से कुछ नहीं कर पाती हूँ। चलो कोई नहीं, शुरू करते हैं अपना काम वगैरह। मिलती हूँ अभी थोड़ी देर में आपसे। सबका नाश्ता वगैरह हो ही गया था, मैं रह गई थी, तो मैंने क्या किया, रात की सब्ज़ी बची हुई थी आलू गोभी की, तो मैंने उसकी बना लिए टोस्ट अपने लिए। उसको पहले मैंने एक फॉक से कांटे वाली चम्मच से मैश किया चम्मच सब्जी को, और मैंने 2 ब्रेड लिए, ब्रेड के अंदर लगा लिया, और थोड़ा सा तवे पे घी वगैरह डाल के मैं इसकी बना लूँगी अब टोस्ट, अपने नाश्ता बना लूँगी, मतलब ये मेरा हो जाएगा नाश्ता। सब्जी भी वेस्ट नहीं हुई और नाश्ता भी मेरा हल्का का हल्का हो गया। नहीं तो फिर सब्ज़ी मुझे फेंकनी पड़ती, क्योंकि कोई भी नहीं खाता उस सब्ज़ी को, तो फेंकने से तो अच्छा था कि मैं उसको टोस्ट ही बना लेती हूँ, तो इसलिए मैं उसकी टोस्ट बना रही हूँ। यहाँ मेरी नाश्ते की प्लेट रख के तैयार हो गई है, चाय ले ली है मैंने, टोस्ट ले ली है। आ जाइए आप भी खा लीजिए मेरे साथ नाश्ता। अपने लिए कॉफ़ी और तेरे लिए नींबू पानी, जूस पी रहे हैं तो आप भी पी लीजिए गाइस। मैंने बनाई है इस टाइम पे कोल्ड कॉफ़ी। कॉफ़ी पीने का मन कर रहा था मेरा, कोल्ड कॉफ़ी पीने का, तो आ जाइए आप भी पी लीजिए। बनाते हुए मैं दिखा नहीं पाई, क्योंकि मैं बच्चे गेम खेल रहे थे पूल के अंदर। दोपहर में कॉफ़ी वगैरह पीने के बाद मिल रही हूँ मैं आप लोगों से अब। उसके बाद तो मैंने बहुत सारा काम किया था, काम भी किया था, खाना वगैरह बनाया था दोपहर का, और उसके बाद फिर शाम का काम शुरू हो जाता है, आपको पता ही है। बर्तन वगैरह किए, झाड़ू वगैरह जो भी लगानी थी वो किया, शाम को जाकर फिर भैंसों का जो काम होता है वो करवाया, चाय वगैरह सब हो चुकी है। अब तो सीधा शाम की बारी, शाम का खाना बनाने की बारी आ चुकी है, तो खाना वाना बनाऊँगी, जो भी रेसिपी बनाऊँगी मैं आपके साथ शेयर करूँगी, देख लीजिए। ये दोनों के दोनों क्या कर रहे हैं। नन्नू क्या कर रहे हो बेटा। पेपर की तैयारी, कौन सा पेपर है आपका। मैथ का, ठीक है। और भैया तुम क्या कर रहे हो बेटा। ये बच्चा आपको कभी पढ़ते हुए नहीं दिखता ना, क्योंकि ये पढ़ता भी नहीं है अब, है ना। पढ़ने का मन नहीं करता, रीडिंग कर रहे हो, स्कूल का कोई काम नहीं मिला, हो गया। चलो भाई, ये तो अपना काम वाम करते रहेंगे दोनों के दोनों, क्योंकि इनकी पढ़ाई, ये लोग पढ़ाई कर लेते हैं और हम लोग अपना रसोई का काम कर लेते हैं। ठीक है, चलते हैं रसोई के अंदर। वैसे मैं थोड़ी बहुत प्रिपरेशन कर चुकी हूँ, मैंने खाना बनाने की पूरी नहीं की है, इसलिए मैं आ गई हूँ किचन के अंदर। मैं दिखा देती हूँ आपको मैंने क्या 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 हुआ है। और देखिए कैप्सिकम, बैक कैमरे से दिखाती हूँ मैं आपको। मैंने कैप्सिकम कटिंग की है, टमाटर किए हैं, शिमला मिर्च, अंग्रेज नहीं बनते भाई, हिंदुस्तानी बन जाते हैं। शिमला मिर्च की है, टमाटर किए हैं, प्याज की है और पनीर किया है, और थोड़ी सी लेमन इसमें बनाई। शुरू करती हूँ मैं सब्जी बनाने के लिए। सब्जी बनानी शुरू कर देती हूँ मैं, और मैं रेसिपी आपको भी दे रही हूँ। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़
मेरी रेसिपी को पसंद करो तो प्लीज़ बनाना ज़रूर, और बनाओ तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख के बताना कि आपने मेरी रेसिपी ट्राई की थी। चलिए शुरू कर लेते हैं बनाना। मैंने ली है कढ़ाई, कढ़ाई में लिया है मैंने ऑयल। ऑयल को थोड़ा सा गर्म होने देते हैं। इसके अंदर डालूंगी मैं थोड़ा सा जीरा। जीरा जैसे ही थोड़ा सा पटकेगा उसके अंदर मैं डाल दूँगी थोड़ी सी हींग। उसके बाद मैंने 2 बे लीव्स डाले हैं। उसके बाद मैंने थोड़ा सा मोटा मसाला लिया है, दो चार चीज़ें थी उसमें बस। और उसके अंदर मैंने जो काट के प्याज रखी हुई थी वो डाल दी है। और मोटे मसाले में मैंने वही डाली थी, एक दालचीनी का टुकड़ा था, एक स्टार था, एक बड़ी इलायची थी, एक छोटी इलायची थी। ये 2-3 चीज़ें थी बस। और उसके बाद मैंने इसके अंदर प्याज जो डाली थी वो ये सुनहरी हो गई हैं, आप देख रहे हो। मैं अच्छी तरह से उसको भूनूंगी नहीं, हल्की हल्की सुनहरी करूँगी। उसके बाद मैंने इसके अंदर डाल दी है कटी हुई शिमला मिर्च। गैस को मैंने सिम कर लिया है क्योंकि मुझे ये पूरी अच्छी तरह से गलानी नहीं है। शिमला मिर्च हल्की हल्की मुझे ऐसी रखनी है जो मतलब क्या बोलते हैं उसे, थोड़ी कच्ची कच्ची सी रहती है। मतलब 100 में से समझ लो 80% पकानी है, पूरी 100% नहीं पकानी है, खड़ी खड़ी रखनी है थोड़ी। इसको अच्छी तरह से मैं चलाती रहूँगी जब अच्छी तरह से हो जाए। जब ये हो जाएगी उसके बाद मैं इसके अंदर डालूँगी कटे हुए टमाटर। टमाटर तो खैर ये नहीं कह सकती मैं कि गलाना नहीं है, टमाटर तो खुद से ही गल जाएंगे। जैसे टमाटर डालो ना डालो वो आपकी मर्ज़ी है, लेकिन मुझे टमाटर डालने थे इसलिए मैंने इसमें टमाटर डाल दिए हैं। टमाटर को अच्छी तरह से चला लूँगी। जब हल्के हल्के सॉफ्ट हो जाएंगे तो मैं इसमें करूँगी फिर मसाला डालने की तैयारी। इसमें मैंने डाला है भुना हुआ जीरा। भुने हुए जीरे को मैंने पीस लिया था। इसमें भुने हुए जीरे का टेस्ट बहुत अच्छा होता है, इसलिए मैंने इसमें भुना हुआ जीरा डाला है। इसके बाद डालूंगी मैं थोड़ी सी लाल मिर्च। प्रोटीन के मसाले जो भी डलते हैं, थोड़ा धनिया पाउडर, थोड़ा तो नहीं कह सकती मैं, थोड़ा सा ज़्यादा डालेगा। थोड़ा सा नमक डाला है मैंने स्वाद अनुसार, और हल्दी पाउडर डाला है। और थोड़ी सी मैं इसके अंदर डालूंगी क्रश करके कसूरी मेथी। बहुत अच्छा टेस्ट है, कसूरी मेथी का भी बहुत अच्छा टेस्ट जाता है। और थोड़ा सा मैंने इसमें डाल दिया पानी जिससे कि मेरे मसाले जले ना। वैसे भी ज़्यादा वो हो गया था मसाला और मसाले मेरे से चल नहीं रहे थे, इसलिए मैं थोड़ा पानी डाला इसमें। तो और अब मैं इसमें उतना पानी डालूंगी जितनी मेरे को ज़रूरत होगी, जितनी मेरे को सब्ज़ी में पानी रखना है मैं उस हिसाब से इसमें पानी डालूंगी। अभी मैंने कम डाला है, थोड़ा और डालूंगी। तो ये वाली सब्ज़ी मैंने ज़्यादा तरी वाली नहीं बनाई थी, ठीक ठीक बनाई थी, मीडियम मीडियम, लेकिन बिल्कुल सूखी भी नहीं बनाई थी। अब मेरे को जितना पानी चाहिए था मैंने उतना पानी इसमें डाल लिया है। अब इसके अंदर अच्छी तरह से एक उबाल आ जाएगा बढ़िया तरीके से। तो उबाल आने के बाद मैंने इसमें डाली है मलाई, जो मैंने पहले ही 2 चम्मच निकाल के रख ली थी। तो 2 ही चम्मच है, ज़्यादा नहीं है। और उसको अच्छी तरह से मैं चला लूँगी बढ़िया तरीके से कि जिससे कि मेरी सब्ज़ी फटे ना, मसाले में मिक्स होने के बाद मलाई फट ना जाए। इसके अंदर उबाल तो आ ही रहा है, तो मैं इसके अंदर डाल दूँगी पनीर। पनीर डालने के बाद मैं इसको ज़्यादा देर तक गैस पे नहीं रखूँगी। पनीर डालने के बाद मैं इसको अच्छी तरह से सही तरीके से मिक्सअप करूँगी। अच्छी तरह से पनीर के अंदर मसाले वगैरह अच्छी तरह से चले जाएँ। और मैं इसको 2 या 3 मिनट के लिए ही पकाऊँगी गैस पे रख के। बिल्कुल सिम कर दी मैंने गैस कि जिससे कि मेरा पनीर एकदम कचर पचर मतलब टूट भी ना जाए। ये देखिए मेरी सब्ज़ी बनकर तैयार है और मैं गैस कर देती हूँ बंद और सब्ज़ी को ढक के रख देती हूँ क्योंकि मैं इसको किसी और बर्तन में नहीं करूँगी। सब्ज़ी वगैरह बना चुकी हूँ। यहाँ रोटियाँ बाद में सीखेंगी, जब रोटियाँ सीखेंगी सीखती रहेंगी, उसके पहले मैं काम कर लेती हूँ क्या, प्रेसिंग का। इतने सारे कपड़े हैं, प्रेस कर लेती हूँ, एक काम और निपटा लेती हूँ फटाफट से। जब रोटियाँ बनेंगी तब बनती रहेंगी। अगर मेरी सब्ज़ी आपको अच्छी लगी हो, मेरे बनाने का तरीका या सब्ज़ी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ ट्राई कीजिएगा, और ट्राई करो तो प्लीज़ मुझे बताना ज़रूर, ठीक है।